व बरकातहू होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद उमर अकबर आज का मौजू होम्योपैथिक अद्वियात का मिजाज और मरीज़ का मिजाज है जैसे कि इस बात को पहले भी मतदद बार कर चुका हूँ कि अगर दवाई और मरीज़ का मिजाज नहीं मिलेगा तो होम्योपैथिक दवाई में अमत तलाश करना वक्त ज़ाया करने के बराबर है बगैर वक्त ज़ाया किए हम चलते हैं आज के मौजू की तरफ होम्योपैथिक दवाई कार्बो वेजिटेबल्स अगर इस दवाई का मिजाज समझ जाएं, तो ये दवाई जहां लामात की रोशनी में आम अमराज में काम करती है इसी तरह मरते हुए इंसान को बचा सकती है होम्योपैथी कार्बोवेजिटेबल्स नामी दवा गहरा असर ज्यादा मुद्दत तक असर रखने वाली एंटीसोरिक दवाई है कार्बो वेजिटेबल्स दवाई में तीन अल्फाज शुरू से आखिर तक पाए जाते हैं नंबर एक काहली नंबर दो सुस्ती और नंबर तीन वर्म मरीज लेटा रहना चाहता है और कोई काम नहीं करना चाहता अगर गौर से मरीज के मिजाज को समझने की कोशिश करें तो मरीज बहुत लापरवाह होता है ये लापरवाही उसकी सुस्ती और काहली की वजह से उसके अंदर पाई जाती है यहाँ तक कि अपने करीबी बीवी बच्चों से मोहब्बत करता है कि नफरत मरीज कुछ सोच नहीं सकता अगर हम दवाई के मिजाज को देखें तो सोजश और जलन शुरू से आखिर तक पाई जाती है मरीज़ में ठंडक ही ठंडक होती है हाथों का बर्फ़ की मानत ठंडा होना पाँव ठंडे घुटने ठंडे नाक ठंडी कान ठंडे जबान ठंडी इसके बावजूद मरीज़ पंखा चलाकर अपनी तरफ करने को कहता है अगर दवाई के मिजाज को और गहराई तक देखा जाए तो जलन सोजश के अलावा खून रसना भी इस दवाई में शुरू से आखिर तक पाया जाता है खून का रसना ज़ख्मों से स्याह खून का आना फेफड़ों से रहम से मसाने से इस बात को जहन नशीन कर लें कि बेलाडोना एपिकॉक, एकोनाइट और स्केल कार की तरह इसमें खून तेज़ और ज़्यादा नहीं होता क्योंकि कार्बोविज लस के मिजाज में सुस्ती और काली होती है और खून भी रसता है बहता नहीं है अगर कार्बोविज़ टेबलस को मज़ीद से देखा जाए तो मरीज़ हमें ठंडा होने के साथ साथ जल्द नीली नज़र आती है कार्बोविज़ मरीज़ में हमेशा नज़ला पाया जाता है ये नज़ला गर्म मकान में ज़्यादा महसूस करते हैं नज़ले की तकलीफ ना सिर्फ नाक तक बल्कि तमाम जिलियों में पाई जाती है मसलन हलक नाक आँख सीना शर्मगा मसाना मैदा और अंतरियों में नज़ले का मिजाज मिलता है कार्बोइज का मरीज आमतौर तो पर नज़ले के साथ गरमाइश और देकर तकलीफ के साथ ठंडक देखने में आती है सबसे बड़ी बात जिसको कभी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि मरीज ठंडा तो होता है फिर भी पंखे की ख्वाहिश करता है अगर आप एक तंदरुस्त इंसान को कार्बोविच की शक्ल में देखना चाहते हैं तो एक लंबे अरसे के लिए मुर्गें मिठाइयाँ, हलवा पूड़ी कचूरी, नान खताई चटपटी चीजें और ना हजम बाजारिश या इसको वाफर मकदार में दें तो कुछ ही मुद्दत बाद इंसान कार्बोविच के मरीज बन जाएगा अगर कार्बोविच के मरीज में गैस की शिकायत को गौर से देखा जाए तो चाइना में गैस खारिज होने से तकलीफ बढ़ती है लाइको में गैस खारिज होने से कोई फायदा नहीं होता जबकि कार्बोविच में गैस खारिज होने से मरीज को कुछ बेहतर लगता है जहाँ खिड़कियाँ खुली दरवाज़े खुले पंखा तेज चेहरा ठंडा हाथ पाँव ठंडे मरीज़ नीला तो कार्बोविच को नहीं भूलना चाहिए इस दवाई में मरीज की अलामत तलाश करनी चाहिए मरीज होम्योपैथिक दवाई का इंतखाब होम्योपैथिक रजिस्टर डॉक्टर से करवाएंगे ये दवाई सिर्फ मिजाज पर ही दवाई के इंतखाब के लिए है अलामत को तलाश करके ही दवाई का इंतखाब किया जाता है ये वीडियो ऐसे तालब इन के लिए हैं जो कुछ मेहनत करके सीखना चाहते हैं अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें शेयर करें अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप बर वक्त देख सकें अब तक के लिए इजाज़त दें होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद उमर अकबर